बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से ठीक ठाक होंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बने बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचेगी और ये बिल्कुल फ्री है। तो आज मैं आपको आटे के बिस्किट्स बनाना सिखाऊंगी, जो कि मैं आपको माइक्रोवेव में बनाना सिखाऊंगी। इसको बहुत लोग फ्राई भी करते हैं, लेकिन वो अलग मेथड है। इस वाले मेथड से उसका कोई लिंक नहीं। तो चलते हैं वीडियो के जानिब। एक बाउल में 1/3 कप घी डालेंगे, या आप बटर मतलब मक्खन भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह। पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे। अब ये भी मैंने 1/3 कप ली है। अब इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे विस्क की मदद से। ये बिल्कुल वाइट हो जाए झाग की तरह, इतना मिक्स करना है इसको। इसका बिल्कुल हम वाइट पेस्ट बना देंगे, बिल्कुल ऐसा। फिर इसमें 1/2 टीस्पून वनीला एसेंस ऐड करेंगे। बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून ऐड करेंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। फिर इसमें सफ़ेद आटे को डालेंगे। ये मैंने 1 कप लिया है और मिक्स करेंगे। अब इसमें 3 से 4 टेबल स्पून मिल्क ऐड करेंगे कि ये अच्छी तरह से घुल जाए। आप चाहे तो हाथों की मदद से भी इसको अच्छी तरह गूंथ सकते हैं। ये देखिए, ये गुंज चुका है। अब इसको 30 मिनट मतलब आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। इतने हम माइक्रोवेव ट्रे को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके बिस्किट तैयार कर लेंगे। तो चलते हैं बिस्किट्स के शेप की तरफ।
तैयार हैं। अब मैं इसको माइक्रोवेव ओवन में रख दूंगी। पहले मैंने ओवन को प्रीहीट कर लिया था 5 मिनट के लिए। अब मैं इसमें बिस्किट्स को रख दूंगी 8 से 10 मिनट के लिए 180 सेंटीग्रेड पर। लीजिए, तैयार है आटे के बिस्किट्स। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।